एक एक चुटकी हल्दी, सौंठ, दालचीनी और काली मिर्च ले लें। साथ ही 5 से 7 किशमिश भी ले लें। इन सभी को 1 कप पानी में तब तक उबालें जब तक ये आधा रह जाए। आधा रहने पर इस काढ़े को पिएं और इसमें से किशमिश निकालकर खा लें। तकलीफ ज्यादा होने पर इस काढ़े को आप दिन में 3 से 4 बार ले सकते हैं। इससे गले की खराश, पुरानी से पुरानी खांसी, सर्दी जुकाम सब में 1 से 2 दिन में ही आराम मिलेगा।